तो हाय गाइस, तो हमारी वीडियो के अंदर में आप लोगों का स्वागत है गाइस। तो हम जा रहे हैं गाइस बाइक के ऊपर में, आप देख सकते हो। देखो गाइस, हम जा रहे हैं, मैं अकेला ही जा रहा हूँ गाइस। यहाँ से गांव पे जा रहा हूँ मैं, यहाँ से कम से कम 10-15 किलोमीटर आगे। ये देख सकते हो गाइस आप लोग, यहाँ का व्यू। आगे पहाड़ वगैरह है और यहाँ। तो गाइस आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए गाइस, तो मुझे सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर, तब तक